वडोदरा पूरे गुजरात पूरे इंडिया को हैप्पी दिवाली सो so, बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि हम बहुत सारे नॉर्मल एग्जीबिशन देखते हैं है ना कि न्योहार होते हैं तो काफी सारी चीजें जो महिलाएं अपने आर्ट से बनाती है अपने हाथों से बनाती है और उसके एग्जीबिशन लगते हैं एंड प्रोफेशनल पर्पज वे पे भी होता है पर एक बहुत खूबसूरत जो मेरा हमेशा से फेवरेट रहा है जो हम इनको दिखाएंगे ये हमारे उमा जी है और साथ में ये हमारी इंटरनेशनल आर्टिस्ट दिया ये भी है साथ में तो ये खास करके जो मुझे जो पसंद है वो जो विकलांग दिव्यांग भाई बहन का जो एग्जीबिशन एक्सपो होता है वो मेरा सबसे हमेशा फेवरेट रहा है और मैं आप सब लोगों को बोल दू दिव्यांग नाम है ना आपको बहुत सोच समझ के दिया है क्योंकि आपका जो दिव्यांग है ना वो एक नॉर्मल से भी बहुत बढ़िया है आप में इतना टैलेंट है जो नॉर्मल में कम होगा है ना तो पहले तो अपनी चेयर आपके लिए एक बार जोरदार ताले बजा दीजिए इतना इतना उत्साह से ये लोग काम करते हैं इतना उत्साह से ये लोग आगे बढ़ते हैं इतना उत्साह से वो हर चीज में पार्टिसिपेट करते हैं कि मेरे पास वर्णन करने के लिए शब्द नहीं है तो बहुत अच्छा एग्जीबिशन इन्होंने आज लगाया यहाँ पे और क्यों भी मैंने काफी बॉडी 50 कंप्लेन होती है मुझसे ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा है ना? तो आप और इनसे सीखे, अगर भी आप में आलस भरा हुआ है कम्पलेन भरा हुआ है तो आप आज से ये इनका वीडियो देख के प्रेरणा प्रोत्साहन ले सकते हैं तो मैं खास करके सर से बात करना चाहूंगी कि सर ये जो आपने एग्जीबिशन ये ऑर्गेनाइज किया है ये क्या है और इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स बताएंगे बिल्कुल मैम आज जो है आ, हमने ये हमारा मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट का एक सेंटर है और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट के अंडर में रोजगार महानिदेशालय हमारा एक विभाग है जिसके तहत ये हमारे नेशनल कैरियर सर्विस सेंटर फॉर डिफरेंटली एबल्ड जो है पूरे भारतवर्ष में कार्य कर रहे हैं और हमारे पूरे भारतवर्ष में ट्वेंटी फोर सेंटर्स हैं जिसमें से वडोदरा एक सेंटर है और रोजगार महानिदेशालय के निर्देशानुसार निर्देशानुसार हाँ, हमारे यहाँ दिवाली के ऊपर जो है प्रत्येक सेंटर पर दिवाली मेले आयोजित किए जा रहे हैं उन दिवाली मेलों का जो आयोजित करने का जो प्रमुख उद्देश्य वो यही है कि जो हमारे दिव्यांग अभ्यर्थी हैं जो इतनी कोशिश करते हैं यहाँ इतनी अच्छी ट्रेनिंग लेते हैं पूरे एक वर्ष तक ये एक एक साल की लंबी ट्रेनिंग लेकर के यहाँ से पास आउट होते हैं तो इनके हाथों में बहुत कौशल है हमने इनको बहुत अच्छा सिखाया हुआ है तो अपने हाथों से बनाए हुए प्रोडक्ट्स को जहाँ पे इन्होंने आज यहाँ पे विक्रय भी किया है उनको प्रदर्शनी भी करी है तो ये चीजें हैं कि हम इनके जो इनके हाथों से बनाए हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनको आम जन तक लेके आए इनके कौशल को जो है आम जनता तक पहुँचाएं कि इन बच्चों में कितना कौशल रखा हुआ है तो वही हमारा एक प्रयास था और ये हमारा सेकंड दिवाली मेला है वडोदरा में तो आज हमने यहाँ पे उस चीज को किया और साथ ही साथ हमने भारत सरकार के साथ साथ राज्य सरकार के भी उन केंद्रों को यहाँ शामिल किया है जो दिव्यांग के क्षेत्र में काम कर रहे हैं ताकि हम स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिलकर के इन दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए जो है जितना ज्यादा हमारे से प्रयास हो सके उसको हम संपन्न कराए और उसी का ये की उदाहरण है दिवाली मेला तो आज यहाँ पे सभी बच्चों में बहुत खुशी है और सभी संस्थाओं में बहुत खुशी है जिन्होंने भी यहाँ पार्टिसिपेट किया है और सभी बच्चे यहाँ से बहुत अच्छी आज अर्निंग भी लेके गए हैं और बहुत खुश भी हुए हैं और काफी संख्या में आम जनता यहाँ पहुंची है लोगों को यहाँ देखने को मिला है कि वास्तव में जब हम आम मेलों में जाते हैं अपने परिवार के साथ जाते हैं उत्साह के साथ जाते हैं तो हमें उन मेलों में उन मेलों के साथ साथ दिव्यांग अभ्यर्थियों के मेलों में तो बहुत जरूर जाना चाहिए बहुत जरूरी। क्योंकि दिवाली हर घर में बनती है तो हम क्यों ना यहाँ से कुछ खरीदे इनके हाथ से बनी हुई चीज क्यों ना खरीदे और ये हमारा गवर्नमेंट का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी उद्देश्य है मेक इन इंडिया को हमें बढ़ावा देना है मेड इन इंडिया को बढ़ावा देना है तो उस चीज को हम यहाँ पे जो है सुचारू रूप से जो है उस चीज को लेके आ रहे हैं और यही हमारा छोटा सा प्रयास था जिसको हमने बहुत अच्छे से निभाया और आगे भी हम अच्छा प्रयास करेंगे कि इस मेले को जो है वृद्ध स्तर तक लेके जाए ये अभी छोटा प्रयास है इसको आगे कोशिश यही करेंगे कि इसको हर चरण में इनको थोड़ा थोड़ा इसको बढ़ाए ताकि ये जो है एक अच्छा विशाल दिवाली मेला हमारा बने बच्चों और मैं तो ये चाहती हूँ कि हर 15 डेज पे हर मंथ पे ऐसा गैदर होना चाहिए जिससे इनको एक रोजगारी का जो क्षेत्र है वो मिलता रहे एंड मैं इन मेरे साथ सारी बहने हैं तो मैं वन बाय वन जानना चाहूंगी तमारो कौ स्टॉल हो तो थो, थोड़क बोल सो तमारो को स्टॉल हो तो ज्वेलरी नो स्टॉल अच्छा तो शु नामीता मैम ज्वेलरी ना ना नो स्टॉल हो तो वीडियो हमने बताइए तमारो सो स्टॉल બોટલ ચોરાફળી જ્વેલરી ભૂંગળા બટાકા પાપડીનો લોટ એનો સ્ટોલ હતો તમારો શેનો હતો અચ્છા મેમ વર્કિંગ છે ઉન માટે તો હું જ કહી દઉં છું કે આથી બનાલા સાબુ શરબત ફરસાણ પાપડ અને ખાસ તો હું મોતે એમના પાસે આજે લેવા જ આવી છું અને હું એકચ્યુઅલી શું છે કે જયારે નોર્મલ આપણે જે એક્ઝિબિશન કે સર નોર્મલ એક પ્રોડક્ટ દિવ્યાંગ એક્ઝિબિશન્યુફેક્ચર ચીઝ ટેસ્ટ અલગ હોતી હે તો ઉમાબેન છે ને ખાલી ટેસ્ટ વાળી વસ્તુ નહીં પણ કોસ્મેટિક વસ્તુઓ પણ બનાવે છે બે એક વાર ઉમાબેન માટે તળીઓ વગાડી દો અને કોંગ્રેચ્યુલેશન હમણાં જ એમના મેરેજ થયા છે ઓકે મેમ તમારો સાનો સ્ટોલ હતો અચ્છા પાણીપુરી પાણીપુરીનો સ્ટોલ હતો

मैम हम नारी संरक्षण को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिसमें okay. इन लोगों ने बनाया तो हमारा आर्ट एंड क्राफ्ट का स्टॉल था जिसमें हमें दिए गजरा स्क्रोल पेंटिंग एंड शॉट बैग बहुत सारी उसमें चीजें थी okay. और बहुत हमको खुशी है अच्छी हमको अर्निंग हुई और इन लोगों को बहुत बेनिफिट हुआ है पर एक बार जोरदार

નાઇસ થેન્ક યુ સો ખૂબ જ સુંદર છે દિવ્યાંગોને સપોર્ટ કરીએ દિવ્યાંગોને સાથ આપીએ સહકાર આપીએ અને એટલી ટેલેન્ટ છે આ લોકોમાં સૌથી સૌથી વિશેષ વસ્તુ કે આ લોકોમાં હિંમત બહુ છે કરેજ બહુ છે જે નોર્મલ માણસ હિંમત નથી કરતો જે આ લોકો હિંમત કરે છે હું ખુબજ સુંદર કપલ સાથે ઊભી છું તમારું નામ શું સત્યમ સત્યમ શાહ સત્યમ શાહ અને ઉમાપાલ હવે તો ઉમા શાહ થઈ તો ખાસ કરીને આમનું ઇન્ટરવ્યુ લેવાનું કારણ મારું એક જ છે કે બંને વિકલાંગ છે ખૂબ સુંદર કપલ છે તો મારું સત્યમભાઈને પૂછવાનું એક પ્રશ્ન છે કે સત્યમે બંને વિકલાંગ છો હે તો ઉમાબેન સાથે તમારા લગ્ન થયા છે તો ઘરનું કામ બીજી બધી જવાબદારી પ્લસ ફિઝિકલી થોડી ઘણી મુશ્કેલી છે તો તે છતાં પણ તમે એમને કેરિયરમાં સપોર્ટ કેવી રીતે કરો છો એમને આગળ વધવા માટે જેમકે ઓલરેડી પહેલેથી પણ બહુ વર્કિંગ કરતા હતા અલગ અલગ કામ કરતા હતા કે વસ્તુ બનાવવાની છે તમને ખબર છે જેમ કે સાબુના એ વસ્તુ આજે પણ એ કરે જ છે હવે જેમ કે આ રીતના જયારે સ્ટોર લાગે છે ત્યારે અમે એમની સાથે આવીએ છીએ એમને સપોર્ટ એ રીતે કરીએ છીએ કે ભાઈ ચલો એમને જે પણ વસ્તુમાં કરી શકીએ અમારા તરફથી લાઈક

ઘણી બધી વસ્તુ અમે લોકો ઘરે બનાય છે ને મારા જે હસબન્ડ છે એમનું ઇન્ટેન્સ એક જ છે કે અમે બીજાને કામ આપી શકીએ ઓ વાહ તો બસ એમની સાથે હું પણ જોડાઈ છું એક્ચુઅલી અમારે બંનેનું એક જ છે કે અમે તો કરીએ છીએ પણ અમારા દ્વારા બીજાના ઘરમાં પણ રોજગાર મળે બસ એક એક ઉદ્દેશ છે એની પર જ અમે લોકો કામ કરી રહ્યા છે આપણા સાથે બીજા એક વિકલાંગ બેન છે આપણે એમનું ફૂડ સ્ટોલ હતું યસ સો શું ફૂડ સ્ટોલ બહુ સારી વસ્તુ છે કેમ કે બહુ જલ્દી સેલ થાય છે ને જે આઠળ વર્ક માટે બી તો શું આગળ શું સપનું છે

sim <coughs>